जय दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं और शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। दोस्तों, डीआरडीओ की रिसर्च सेंटर इमिरात यानी कि आरसीआई ने भारत की प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां और स्टार्टअप्स को नई क्वांटम टेक्नोलॉजी पर काम करने के लिए बुलाया है। ये टेक्नोलॉजी दोस्तों भारत के फ्यूचर के 6th जनरेशन के फाइटर जेट में इस्तेमाल होगी। आज की बात अगर मैं करूं तो आज के फाइटर जेट रडार और इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम पर चलते हैं, लेकिन क्वांटम टेक्नोलॉजी इससे कहीं ज्यादा ताकतवर होने वाली है। और दोस्तों, इससे पायलट को तब भी सही जानकारी मिल पाएगी जब जीपीएस बंद भी होगा या फिर सिग्नल जाम भी हो जाए, और इवन दोस्तों दुश्मन के स्टेल्थ विमान उसके सामने क्यों ना हो। डीआरडीओ इसके लिए 3 मेन चीजों पर काम कर रहा है। पहला, क्वांटम नेविगेशन, जिससे कि बिना जीपीएस के एयरक्राफ्ट सही रास्ते को जान पाएगा। दूसरा है क्वांटम मैग्नेट सेंटर, जो समुद्र में पनडुब्बी या जमीन के नीचे छिपे खतरों को पहचान सकता है। और तीसरा है दोस्तों क्वांटम रडार, जो कि स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को पकड़ सकता है। यहाँ पर दोस्तों डीआरडीओ चाहता है कि ये टेक्नोलॉजी केवल और केवल भारत में बने, इसलिए भारत सरकार प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों को 90% तक पैसा दे सकती है, और इन सभी चीजों को आगे चलकर एएमसी मार्क 2 और भविष्य के स्टेल्थ फाइटर जेट में लगाया जाएगा। और ये स्टेप दोस्तों भारत को डिफेंस टेक्नोलॉजी में आत्मनिर्भर तो बनाएगा, और साथ ही साथ हमारी एयरफोर्स भी मजबूत होगी, और सबसे बड़ी बात, हमारी विदेशों पर निर्भरता कम होगी। दूसरी तरफ दोस्तों, भारत ने 17 से 20 दिसंबर 2025 के बीच बंगाल की खाड़ी में एक नोटम वार्निंग जारी किया है, और इस दौरान दोस्तों 2520 किलोमीटर तक का हवाई और समुद्री रास्ते बंद रहेंगे। और इस बार दोस्तों ये इलाका पहले के टेस्ट से ज्यादा बड़ा है, जो साफ बताता है कि भारत इस दौरान लंबी दूरी की मिसाइल का टेस्ट करेगा। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि भारत यहां पर K4 SLBM का परीक्षण कर सकता है, जिसकी रेंज 3500 किलोमीटर तक है, और ये परमाणु हथियार ले जाने में भी सक्षम है। इसे आईएनएस अरिहंत और आईएनएस अरिघात जैसे न्यूक्लियर पनडुब्बियों से दागा जा सकता है। यहाँ पर दोस्तों K4 भारत के लिए इस वक्त काफी इंपॉर्टेंट भी हो जाती है, क्योंकि ये भारत की न्यूक्लियर ट्रायड को और मजबूत करती है। दूसरा, दुश्मन के इलाके तक समुद्र के अंदर से हमला करने की क्षमता ये भारत को देती है, और पाकिस्तान और चाइना के खिलाफ ये भारत की सेकंड स्ट्राइक क्षमता को बढ़ाती है। और ये टेस्ट विशाखापट्टनम के पास हो रहा है, जहां भारत की न्यूक्लियर पनडुब्बियों का बेस भी है। दोस्तों, वहीं एक और बड़ा अपडेट सामने आया है। इंडियन आर्मी पिनाका रॉकेट सिस्टम का और ज्यादा ताकतवर रूप लेने जा रही है। भारतीय सेना 120 किलोमीटर रेंज वाले गाइडेड पिनाका रॉकेट खरीदने की बात कर रही है, और इसकी लागत करीबन 2500 करोड़ रुपए होगी। ये रॉकेट डीआरडीओ द्वारा पूरी तरह से देश में बनाया गया है। खास बात यह है कि नए रॉकेट मौजूदा पिनाका लॉन्चर से दागे जा सकते हैं, यानी कि उनमें कोई मॉडिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। अभी भारतीय सेना के पास 40 किलोमीटर और 75 किलोमीटर से ज्यादा रेंज वाले पिनाका रॉकेट है, और दोस्तों ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट भी हो जाता है, क्योंकि सेना अब दुश्मन पर बहुत दूर से हमला कर सकती है इसके जरिए, और इससे बॉर्डर पर भारत की ताकत भी बढ़ेगी और सामने वाले को हमेशा डर सताएगा। और सबसे बड़ी बात है कि बिना नया सिस्टम खरीदे पुराने लॉन्चरों से ज्यादा मारक क्षमता में मिलेगी। कहा जा रहा है कि अब जल्दी इनके ट्रायल शुरू होंगे, और डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल से मंजूरी के बाद इनका प्रोडक्शन शुरू होगा। प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां भी डीआरडीओ के साथ इन्हें तैयार करेंगी। दोस्तों, वहीं एक और रिपोर्ट सामने आई, जिसमें बताया गया कि एक व्यक्ति ने आरटीआई के जरिए इंडियन एयरफोर्स से पूछा कि क्या राफेल फाइटर जेट्स में मेटियोर मिसाइलें लगी हैं और इंडियन एयरफोर्स के पास कितनी मेटियोर मिसाइलें हैं। हालांकि दोस्तों इस तरीके की आरटीआई डालना वाकई में काफी दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों इस तरीके की स्ट्रैटेजिक जानकारी कभी दी नहीं जा सकती, और ना ही इस तरीके की जानकारी को पूछा जा सकता है आरटीआई के माध्यम से। इंडियन एयरफोर्स ने यहां पर साफ तौर पर जवाब देने से मना कर दिया और कहा कि देश की सुरक्षा से जुड़ी ये संवेदनशील जानकारी है, इसलिए आरटीआई कानून के तहत इसे सार्वजनिक यानी कि पब्लिकली नहीं किया जा सकता। मेटियोर दोस्तों बहुत ताकतवर लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल है, जो कि राफेल की बड़ी ताकत मानी जाती है। हालांकि इससे पहले कहा गया था कि राफेल डील में मेटियोर मिसाइलें शामिल है, और ये पहली बार नहीं है दोस्तों। इससे पहले भी राफेल से जुड़ी कई जानकारियां इंडियन एयरफोर्स ने गोपनीयता का हवाला देकर सार्वजनिक नहीं की, और ये करना भी चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इस तरीके की जानकारी देश की सुरक्षा व्यवस्था को सार्वजनिक कर सकती। और ये तो वही बात हो गई कि किसी ने तो कोई जानकारी हनी ट्रैप के माध्यम से पहुंचा दी हमारे दुश्मनों को, तो कोई इस तरीके से जानकारी मांगने की कोशिश कर रहा है, तो इंडियन एयरफोर्स ने भी साफ तौर पर मना कर दिया। इसके अलावा डीआरडीओ की कैप्स ने पहली बार नेत्र मार्क 2 अवॉक्स प्रोग्राम के लिए एक बड़ा टेंडर जारी कर दिया है। इसमें भारतीय प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों को रडार एंटीना के ऊपर लगाने वाली धातु की संरचना यानी कि मेटलिक हुड और रेडॉम बनाने के लिए चुना जाएगा। नेत्र मार्क 2 दोस्तों एक ताकतवर 300 डिग्री कवरेज वाला आईएस रडार होगा। ये रडार 2 बड़े पैनल में होगा जो विमान के ऊपर लगे रहेंगे। ये सिस्टम पाकिस्तान और चाइना दोनों पर नजर रखने में मदद करेगा। नेत्र मार्क 2 इसलिए भी काफी खास है क्योंकि ये 2nd जनरेशन का स्वदेशी अवाक्स है, पुराने नेत्र मार्क 1 से ज्यादा ताकतवर है, और ये एयरबस A321 एयरक्राफ्ट पर बेस्ड है। 2032 तक इंडियन एयरफोर्स को 6 एयरक्राफ्ट मिलेंगे इस तरीके के। कुल प्रोजेक्ट की लागत 11,000 करोड़ रुपए है। बात साफ हो जाती है कि नेत्र मार्क 2 अब केवल कागज में नहीं है, बल्कि कागज से निकलकर असली निर्माण के चरण में आ गया है, और प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां इसमें बड़ा रोल निभाएंगी, जिससे कि इंडियन एयरफोर्स की आंख और कान और मजबूत होंगे।
वही दोस्तों, अमेरिका ने एक बार फिर से भारत को स्ट्राइकर देने का फैसला किया है और अब वो तो हमारे पीछे पड़ गया है, क्योंकि ऑलरेडी ये स्ट्राइकर लद्दाख की ऊंचाई में फेल हो चुका है। लेकिन अमेरिका ने उम्मीद नहीं हारी है और फिर भी भारत को अब नई तरीके से इसकी पेशकश कर रहा है। दरअसल जब स्ट्राइकर के टेस्ट किए गए थे लद्दाख की ऊंचाइयों पर, खास करके 18,000 फीट की ऊंचाई पर, तो इसका 300 हॉर्स पावर का इंजन कमजोर पड़ गया, क्योंकि इसको चढ़ाई में दिक्कत हुई, इसका इंजन गर्म होने लगा और पथरीले रास्तों में ये अपना परफॉर्मेंस नहीं कर पाया। भारतीय सेना ने साफ तौर पर कह दिया कि मौजूदा स्ट्राइकर लद्दाख जैसे इलाकों के लिए फिट नहीं है और उसके बाद भारतीय सेना ने इसे खरीद लिस्ट से, यानी कि खरीद सूची से बाहर कर दिया। यहाँ पर स्ट्राइकर बनाने वाली जनरल डायनेमिक कंपनी ने कहा कि वो अब इसमें 600 हॉर्स पावर का नया इंजन लगा रहे हैं, सस्पेंशन, कूलिंग सिस्टम और टायर सिस्टम को बेहतर किया जा रहा है इसका, और उनकी फैक्ट्री में टेस्ट 2026 की शुरुआत तक पूरे होंगे और उसके बाद नए स्ट्राइकर को 2026 में फिर से भारत भेजा जाएगा। एक चीज तो यहाँ पर साफ है दोस्तों कि अमेरिका को लगता है कि उसके हथियार बहुत ही ज्यादा एडवांस है, लेकिन भारतीय सेना के मानकों को पार करना इतना आसान काम नहीं है। और केवल यहाँ पर खरीद की बात नहीं है, दूसरी सबसे बड़ी बात तो ये है कि भारत की प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां भी इस तरीके के वाहनों को डेवलप कर रही हैं जो कि स्ट्राइकर से ज्यादा भरोसेमंद और ताकतवर है। और यही सब देखते हुए भारतीय सेना ने साफ कह दिया है कि अगर लद्दाख में ये फिर से पास नहीं हुआ तो कोई डील नहीं होगी। इंडियन आर्मी दोस्तों अपने T-90 भीष्म टैंकों को और सुरक्षित बनाने के लिए नए एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम यानी कि APS इन पर लगाने की तैयारी कर रही है। इसी के तहत अब रशिया ने अपने अफगानिट APS सिस्टम को भारत के लिए ऑफर किया और ये वही सिस्टम है जो रशिया के T-14 अरमाता और T-90M टैंकों में लगा। ये टैंक पर आने वाले मिसाइल, रॉकेट और ड्रोन हमलों से बचाने में मदद करता है। रशियन अफगानिट APS की अगर बात की जाए तो ये दुश्मन की मिसाइल या रॉकेट को पहले से पहचानता है, कुछ खतरों को भटका देता है सॉफ्ट किल के माध्यम से और कुछ को हवा में मार गिराता है यानी कि हार्ड किल सॉल्यूशन के जरिए, और इवन ड्रोन और FPV ड्रोन को भी ये निशाना बना सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर भारत अपना भी इस तरीके का सिस्टम तैयार कर रहा है जिसके लिए DRDO और बेल मिलकर स्वदेशी APS बना रहे हैं और इसका ट्रायल अक्टूबर 2025 में हो चुका है और ये सस्ता भी है और T-90 के हिसाब से बनाया गया है। यहाँ पर फैसला कैसा किया जाएगा ये भी जानना काफी दिलचस्प है दोस्तों। 2026 में अब पोखरण में दोनों सिस्टम्स का लाइव टेस्ट होगा। मिसाइल, ड्रोन और टैंक के गोलों से बचाव करते हुए दिखाया जाएगा दोनों सिस्टम्स को और भारतीय सेना करीबन 600 से 800 टैंकों पर APS लगाना चाहती है। बात साफ हो जाती है, T-90 टैंकों को ड्रोन और मिसाइल से बचाने के लिए नई टेक्नोलॉजी तो हमारे लिए काफी जरूरी है, लेकिन अब रशिया का APS और भारत का स्वदेशी APS आमने सामने, जो बेहतर होगा सेना उसे चुनेगी। दोस्तों चाइना ने अपने एक बड़े ड्रोन युटियान की पहली उड़ान पूरी कर ली है। इसे दुनिया का सबसे बड़ा ड्रोन कैरियर माना जा रहा है और ये ड्रोन दूसरे छोटे छोटे ड्रोन्स और मिसाइल को लेकर उड़ सकता है। युटान का मतलब है 9 आसमान और ये 6 टन तक के हथियार ले जा सकता है और ये 100 से ज्यादा छोटे ड्रोन छोड़ सकता है और बाद में ये ड्रोन मिलकर स्वाम हमला कर सकते हैं। इस ड्रोन में दोस्तों बम, एयर टू एयर मिसाइलें लगाई जा सकती है, जहाज मारने वाली मिसाइलें लगाई जा सकती है और कामिकाज़े ड्रोन लगाए जा सकते हैं। हालांकि इसका साइज काफी बड़ा है, इसलिए एक्सपर्ट्स मानते हैं कि इसका स्टेल्थ कम हो सकता है इसके जरिए। चाइना ने हाल के सालों में ड्रोन टेक्नोलॉजी पर काफी तेजी से काम किया और रशिया यूक्रेन के युद्ध ने तो साफ कर दिया कि सस्ते ड्रोन महंगे हथियारों को भी तबाह कर सकते हैं। युटियान को चीनी सरकारी कंपनी ने बनाया है और अब इसे चाइना की सेना में शामिल करने से पहले इसके कई टेस्ट किए जाएंगे। दोस्तों भारतीय सेना देश भर में ड्रोन हमलों से बचाव करने के लिए स्वदेशी सक्षम सिस्टम की और खरीद करने जा रही है। यह सिस्टम भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ बनाया गया है। सक्षम की बात की जाए तो ये ड्रोन लॉइटरिंग मिशन और कम ऊंचाई पर उड़ने वाले खतरों को पहचानता है, जमीन और हवा दोनों की जानकारी एक साथ दिखाता है, कमांडर को रियल टाइम यानी कि लाइव पिक्चर देता है। और आप सब जानते हैं कि जंग में ड्रोन का खतरा लगातार बढ़ रहा है, इसीलिए भारतीय सेना ने नया टैक्टिकल बैटलफील्ड स्पेस यानी कि TBS तय किया है, जो जमीन से 10,000 फीट तक के इलाके पर नजर रखेगा। सक्षम की बात की जाए तो रडार, कैमरा, RF सेंसर सबको एक सिस्टम में ये जोड़ता है। AI की मदद से ड्रोन को पहचानता है और खतरों की प्राथमिकता भी तय करता है। बहुत तेजी से अलर्ट और जवाब देने में ये मदद करता है और सबसे बड़ी बात यह है कि ये सुरक्षित आर्मी डेटा नेटवर्क पर काम करता है। कहा जा रहा है कि इसे फास्ट ट्रैक प्रोक्योरमेंट के तहत मंजूरी मिल गई है, 1 साल के अंदर सेना में से शामिल किया जाएगा और सक्षम इंडियन आर्मी का ड्रोन कंट्रोल सिस्टम बनेगा जो पूरे देश में ड्रोन खतरों से सुरक्षा की रीढ़ होगा। DRDO अब हेलिना एंटी टैंक मिसाइल का प्रोडक्शन तेजी से बढ़ाना चाहता है, जिसके लिए DRDO ने प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों को टेक्नोलॉजी देने के लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया। अब तक भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ही हेलिना को बना रही थी, लेकिन अब एक से ज्यादा कंपनियां ऐसे बनाएंगी। हर नई कंपनी साल में 500 से 800 मिसाइलें बना सकती हैं। हेलिना दोस्तों हेलीकॉप्टर से दागी जाने वाली एंटी टैंक मिसाइल है। रुद्र और प्रचंड और भविष्य के हेलीकॉप्टर में से लगाया जाएगा। चाइना और पाकिस्तान बॉर्डर पर से तैनात किया जाएगा। सेना की जरूरत की बात की जाए तो अगले 7 से 8 सालों में 5000 से ज्यादा हेलिना ध्रुवास्त्र मिसाइलें और 400 से ज्यादा लॉन्चर चाहिए। हेलिना को दोस्तों अब कैटेगरी 1 स्ट्रेटेजिक वेपन माना गया है, मतलब ब्रह्मोस और अस्त्र मिसाइल जैसी कैटेगरी में ये आ गई है। ऐसे में दोस्तों हेलिना मिसाइल की संख्या अब तेजी से बढ़ेगी। सिर्फ सरकारी नहीं बल्कि प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां भी इसे डेवलप करेंगी।
दोस्तों भारत अपनी निगरानी और खुफिया क्षमता को मजबूत करने जा रहा है। डीआरडीओ के आई स्टार प्रोग्राम के लिए बॉम्बार्डियर ग्लोबल 6500 बिजनेस जेट को बेस प्लेटफॉर्म चुना गया है। ये करीबन 10,000 करोड़ रुपए की परियोजना है। भारतीय वायुसेना को 3 ऐसे विमान मिलेंगे। इनमें पूरी तरह स्वदेशी रडार, सेंसर और इंटेलिजेंस सिस्टम लगाया जाएगा। ये विमान दोस्तों दुश्मन की सेना, उनके वाहन और एयर डिफेंस सिस्टम को दूर से पहचानेंगे, रियल टाइम की जानकारी देंगे, एयर स्ट्राइक और मिसाइल हमलों के लिए सटीक टारगेटिंग डेटा भी देंगे। और ये नए स्पाई प्लेन इंडियन एयरफोर्स की आंख और दिमाग बनेंगे, जिससे दुश्मन पर तेज और सटीक हमला संभव होगा। इसके अलावा दोस्तों असम के सोनितपुर जिले में इंडियन एयरफोर्स के एक रिटायर्ड कर्मचारी को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का आरोप है कि उसने पाकिस्तानी खुफिया एजेंटों को महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराई और कई पाकिस्तानी खुफिया एजेंट इसके संपर्क में थे। इस आरोपी ने सोशल मीडिया के जरिए संवेदनशील जानकारी और दस्तावेज इन पाकिस्तानियों को साझा किए। उसका लैपटॉप और मोबाइल फोन जब्त कर लिया गया। जांच के लिए डिवाइस को फॉरेंसिक लैब में भेज दिया गया। उसने कुछ डेटा डिलीट भी कर दिया था, उसे रिकवर किया जा रहा है। इस मामले में इस आरोपी के खिलाफ बीएनएस की धाराओं के तहत केस दर्ज कर दिया गया और जांच अभी जारी है। दूसरी तरफ दोस्तों चाइना भले ही अपने J-35A स्टेल्थ फाइटर जेट का बड़ा प्रचार कर रहा है और आप सब जानते हैं कि उसने इसे अमेरिका के F-35 के मुकाबले में पेश किया है। मतलब उन देशों को इस फाइटर जेट को चाइना बेचना चाहता है जिन्हें अमेरिका F-35 नहीं देता। लेकिन दोस्तों अभी तक चाइना के पास इसके लिए कोई विदेशी ऑर्डर नहीं मिला है। हालांकि यहाँ पर पाकिस्तान को पहला खरीदार माना जा रहा था, लेकिन पाकिस्तान के डिफेंस मंत्री ने साफ कहा है कि कोई डील हुई नहीं है। उन्होंने कहा भी था कि ये खबरें केवल प्रचारित की जा रही हैं, यानी कि केवल और केवल मीडिया इसे बड़ा चढ़ाकर दिखा रही है। यहाँ पर दोस्तों चाइना का J-35A अभी टेस्टिंग फेज में है। इसके स्टेल्थ क्षमता, इंजन और सेंसर, इन सब पर अभी भी क्वेश्चंस उठते हैं। इवन इसका कोई युद्ध का अनुभव भी नहीं है। यही वजह है कि काफी देश इसे खरीदने से डर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर अमेरिका के F-35 की बात की जाए तो पहले से ही 20 से ज्यादा देश उसे उड़ा रहे हैं और ये ऑलरेडी कॉम्बैट प्रूवन है। यही वजह है कि काफी देश इस पर भरोसा करते हैं। और बीच में खबर भी आई थी कि सऊदी अरब J-35A लेने की बात कर रहा है चाइना के साथ, लेकिन अब वो फिर से अमेरिका के साथ जुड़ गया। बात साफ हो जाती है, जब तक J-35A पूरी तरीके से प्रूव नहीं होता तब तक चाइना के लिए इसे बेच पाना कठिन है। तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस अपडेट्स। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब या आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछेगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।